कोई गर्ल है अपने पेरेंट्स को बोलती है आई वांट टू बिकम अ केबिन क्रू मेंबर, तो उसके अराउंड बहुत सारे फैक्टर्स होते स्केप्टिसिज्म हैं। है, ट्रू, ट्रू। उस मिथ्स हैं या फिर लाइज हैं, या फिर तो उसको थोड़ा क्लियर कीजिए, कैसे इंजीनियर। कन्विंस करते, कैसे आई समझाते हैं ऑलवेज़ उनको? टेल देम कि अगर आप कॉलेज भी करवा रहे हो या कुछ भी पढ़ाई कर रहे हो, इट विल टेक 4-5 इयर्स टू हुँ, रीच समवेयर। हुँ, प्लस व्हाट डू यू वांट योर चाइल्ड टू बी? हुँ, आप चाहते हो 11 महीने कंप्लीट करके ही वुड बिकम अ इंडिपेंडेंट, खुद अर्न करने लगे, अच्छी जगह वर्क करे। दिस इज़ द लाइफ यू वांट फ्रॉम योर चाइल्ड ना? आप पढ़ाते क्यों? आपने 12वीं तक पढ़ाई की ताकि वो आगे जाके अच्छी जॉब करे। हुँ। बट व्हेन ही इज़ गेटिंग अ गुड जॉब आफ्टर 11 मंथ्स ओनली, देन व्हाई